हेलो फ्रेंड्स, जय श्री राम। आज हम बात करेंगे गीली खांसी और सर्दी जुकाम के बारे में। खांसी के लिए शहद की चाय बहुत फ़ायदेमंद होती है। पानी में पत्ती मिलाकर चाय बनाकर उसमें 1 चम्मच शहद डालकर पी जा सकती है। खांसी में काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। गीली खांसी के लिए नमक में पानी डालकर उसके गरारे करने से आपको लाभ हो सकता है। हल्दी का दूध सुबह और शाम 2 बार लेने से फ़ायदा होगा। अदरक के रस में शहद और काली मिर्च मिला